इनका बाहर का व्यू है दुकान का। ये इनके एक उस्ताद जी इधर लगे हुए हैं, पलटीना कर रहे हैं ये, और बाकी एक इधर ये हमारा मुस्तफ़ा भाई हैं, ये भी काम करते हैं यहीं पे, इनका खुद की शॉप है ये। कम हो जा रहा है, ये जल्द नहीं जाता। ऑल ठीक है, पैकेट चेक करवा फिर।